फ्रेंड्स, आज आप नूडल्स बनाते हैं। आज फ्रेंड्स, तो फिर ये क्या है? सातुल्य आंटी ने राइस भेजी, ट्राई करते हैं। मुझे भी चेक करवाओ। मैं बहुत मजे के हैं। मुझे भी चेक करवाओ। मुजफ्फर क्या कहा आप ही ने? मुझे भी चाहिए, जल्दी खा ले। गाइस मैं बताता हूँ, इन लोगों ने तो गलत ही बोला। बस ये रहा बीफ, आज इस बीफ के साथ खाएं। तो गाइस ये है चीज का पटारा, ये देखो। तो गाइस अब हम नूडल्स निकाल लेते हैं। इस पटारे को नीचे रख देते हैं। ये नूडल्स हैं, इसे वॉश कर लेते हैं गाइस। तो गैस पानी बॉईल हो गया, अब इसमें नूडल्स डालते हैं। नूडल्स देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं, वाइट वाइट। ये मसाला डालने की। आपको गाइस अपने अपने खा लेते हैं। टेस्ट फ्रेंड्स, गाइस उससे नहीं खाया जाता। मजेदार है। आज मम्मा ने बनाया ना, मेरे में सूप होता है, मम्मा वाले में सूप नहीं है। मजेदार है। आई है कि नहीं? एसी चला दे मम्मा यार। इतना अच्छा मौसम है, एसी चला दूं? कोई बात नहीं मम्मा, एसी चला दे। इसे ऐसे घुमा के ऊपर करेंगे। फ्रेंड्स ये देखें, फिर भी छोटा ही निकला। दोस्त के दोस्त ये देखें। सादा तरीका ही ये है। अब मैं दिखाता हूँ। इतना घुमाने के बाद में नहीं निकलता, छोटा सा निकलना। अभी देख, अब बड़ा निकले। मेरा ये खाया नहीं जाएगा मुझसे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये व्लॉग पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।